का दोस्तों, क्या आपके घर पे भी छोटे बच्चे हैं या फिर उनको बार बार सर्दी जैसी समस्या देखने को मिलती है, उनके आंखों में से पानी या फिर नाक में से पानी या फिर बार बार छींक जैसी समस्या देखने को मिलती है? तो दोस्तों मार्केट में एक सिरप आती है जिसका नाम मैक्सट्रा सिरप है। इस सिरप का उपयोग दोस्तों आप लगातार सुबह शाम 5 दिन तक कीजिए, जिससे आपके बच्चे में जो सर्दी जैसी समस्या देखने को नहीं मिलेगी दोस्तों। और बहुत ही शानदार सिरप है जो कि 60 ml की बोतल आती है, जिसकी कीमत दोस्तों 100 रुपये के आसपास रखी गई है। और बहुत ही शानदार सिरप है। यदि आपके बच्चे में बार बार आपके बच्चे को सर्दी जैसी समस्या देखने को मिलती है तो दोस्तों इस सिरप का उपयोग आप नियमित कीजिए।